नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार। उमंग स्टडी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हमारे साथ मिस्टर प्रदीप ओरांव सर जुड़ चुके हैं, जो कि इंडियन रेलवे में प्राइवेट कर्मचारी के तौर पे काम करते हैं। तो सबसे पहले मैं सर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने अपना कीमती समय निकालकर हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, ताकि ये अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर कर सके। आखिर इनका भारतीय रेलवे में कैसा अनुभव है एज ए प्राइवेट कर्मचारी के तौर पर, ताकि इससे आपको कुछ जानकारी मिल सके। ओके, तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल उमंग स्टडी पर। सबसे पहले तो आप ये बताइए कि सर आप भारतीय रेल से कब जुड़े और कैसे जुड़े, और आपका ये अनुभव कैसा रहा सर। मतलब कि सर आप अभी जो आप क्या काम करते हैं सर रेलवे में। हम बोलना होगा हमको। हाँ बोलिए ना। हम वही जो यात्री लोग का है, कम्बल है, तकिया है, वो सब चीज़ कुछ देते हैं। जैसे यहाँ से कम्बल सबको बिछा देते हैं और वो सबको जो कमी बेसी होते हैं सबको देते हैं। अच्छा, तो सर ये बताइए कि आप लोग कौन सी कंपनी के अंडर में हैं। कंपनी का तो हमको भी मालूम नहीं है, अभी तो दूसरा चक्कर हो रहा है, अभी बिल्कुल नया बहाली हुए हैं। अच्छा, कब बहाली हुआ सर आपका। ये 25 सितंबर, यानी अभी 1 महीना भी नहीं हुआ है। नहीं हुआ है। अच्छा, उससे पहले कहाँ काम करते थे सर। उससे पहले तो अपना घर में खेती बाड़ी कर रहे थे। क्या तनख्वाह बोल के आपको लाया गया है। तनख्वाह तो वही 12,000 रुपये बोल के लाया। खाना पीना सब कि खाली 12,000 सूखा सूखी। राजधानी में चलने से वहाँ कैंटीन में खाना मिलता है। अच्छा, तो आपको अपना कंपनी का नाम भी नहीं पता है। नहीं पता है अभी हमको बिल्कुल। अभी तक क्या क्या काम कर लिए, कितना बार राजधानी में गए हैं। 2 बार। कहाँ से, हटिया से कि रांची से। हटिया से राजधानी, राजधानी से हटिया। हाँ। और फिर अब आगे कहाँ जाएंगे। आज तो घर जा रहे हैं। अभी घर जा रहे हैं। हाँ। फिर वापस कब लौटिएगा। बुधवार को आएंगे। बुधवार को। कितना घंटा का ड्यूटी करना पड़ता है। देखिए यहाँ से तो आपको 17 घंटा लगता है दिल्ली। हाँ। दिल्ली में वहाँ एक रेस्ट होता है, उसके बाद फिर दूसरा दिन चलता है। अच्छा, तो 17 घंटे तक कंटिन्यू ड्यूटी करना होता है। हाँ, तो जब तक ट्रेन चलेगी तब तक तो हम लोग को ट्रेन में रहना है। तो बीच में ब्रेक नहीं मिलता है। ब्रेक कहाँ से मिलेगा, जब वहाँ जब दिल्ली जाकर पहुँचती है 11 बजे पहुँचती है, तो वहाँ पर रेस्ट मिलता है। अच्छा, दूसरे दिन फिर चलते हैं। हाँ। तो मतलब आप लोग प्योर मतलब प्राइवेट मतलब कॉन्ट्रैक्टर के अंडर में है। हाँ, कॉन्ट्रैक्टर। ठीक है सर, आपका हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आशा करते हैं आपका समय शुभ रहे। धन्यवाद।